वेलकम टू आवर चैनल। टुडेज टॉपिक इज़ हमें ब्लो ड्रायर करते वक्त क्या किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। ब्लो ड्रायर करते वक्त हमेशा आपके बाल फ्रेशली वॉश होने चाहिए, सेम डे ही वॉश किए हुए होने चाहिए और उसमें बिल्कुल भी गीलापन नहीं होना चाहिए जब भी आप घर पे सेल्फ ड्रायर करते हैं तब, क्योंकि गीले बालों को जब ड्रायर करते हैं तो हीट की वजह से आपके स्प्लिट एंड्स बहुत जल्दी आते हैं। सेकेंड थिंग, आपको हमेशा ब्लो ड्रायर करने से पहले कोई भी अच्छी कंपनी का सीरम यूज़ करना चाहिए। लाइक आई एम यूजिंग दिस बजीना वन, दिस इज़ वेरी गुड, इसे ज़रूर यूज़ करना चाहिए। दूसरा, आपको हीट प्रोटेक्टर का यूज़ करना चाहिए। हीट प्रोटेक्टर को कैसे यूज़ करते हैं इसके लिए मैं ज़रूर जल्दी से एक वीडियो बनाऊंगी। हीट प्रोटेक्टर लगाना चाहिए। उसके बाद अच्छे से कॉम्ब करने के बाद आपको आपका पेडल कॉम्ब लेना है और सेक्शन टू सेक्शन हमेशा इस तरह से ऐसे पकड़ते हुए ऊपर से नीचे की तरफ ही आना होता है। ऊपर से नीचे की तरफ ही आप स्ट्रेट करेंगे बालों को इस तरह से, ठीक है। कभी भी ड्रायर को ऐसे इस तरह से या इस तरह से नहीं यूज़ करना चाहिए, उससे आपके क्यूटिकल्स ओपन हो जाएंगे और आपको स्प्लिट एंड्स बहुत जल्दी आएगा। इसलिए हमेशा ब्लो ड्रायर यूज़ करते वक्त इन चीज़ों का ध्यान रखिए कि हमेशा ब्लो ड्रायर इस तरह से करें, ऊपर से नीचे की तरफ आना है आपको। ऊपर से नीचे की तरफ आते हुए आपको पूरे बालों को स्ट्रेट करना है जिस तरह से मैंने किया है, ठीक है। सीरम हमेशा 1 से 2 ड्रॉप ही लगानी होती है। बहुत ज़्यादा सीरम एप्लीकेशन से आपके बाल चिप हो जाएंगे और आपके बाल प्रॉपरली दिखेंगे नहीं ड्रायर किए हुए, ठीक है। तो आपको हमेशा बस इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है कि आपके बालों में ड्रायर ऊपर से नीचे की तरफ ही आए, ऊपर से नीचे की तरफ। मैं मेरे बालों को ऑलमोस्ट रोज़ ड्रायर करती हूँ, लेकिन मेरे अभी भी पूरे बालों में अगर देखेंगे तो स्प्लिट एंड्स वगैरह नहीं है, ठीक है। हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ ड्रायर करना है, ठीक है। और हीट प्रोटेक्टर ज़रूर यूज़ करना है अपने बालों को ड्राई करते वक्त। थैंक यू।